ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اوتيت علم الاولين والاخرين او كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال الامام القسطلاني شارح بخاري في المواهب اللدنيه رحمه الله عليه كانت قريش في جذب شديد وذاك قديم فاخترت الارض وحملت الاشجار وسميت تلك السنه سنه الفتح والابتهاج لم يبق سرير ملك من ملوك الدنيا الا اصبح منقوصا مرت الوحوش الى المشرق الى المغرب بالبشارات وكذلك اهل البحار يبشر بعضهم بعضا قالت امينه اتاني ات وقالت انك قد حملت بسيد العالمين او كما قال الامام القسطلاني رحمه الله تعالى عليه او كما قال الامام القسطلاني رحمه الله تعالى عليه قال النبي صلى الله تعالى عليه واله وسلم انا اكرم الاولين والاخرين او كما قال النبي صلى الله تعالى عليه واله وسلم قالت امينه لم يعلم احد من قومي ذكر ولا انثى واني لوحيده في المنزل وعبد المطلب في التوافي فسمعته وجبه شديده وامرا قديما رايت كان جناح طير قد مسح على فؤادي فذهب عن الرعب رايت النسوه كان النخل كان النخل طوال يحفف نبي فقلت من اين علم نبي الى اخره او كما قال الامام جلال الدين عبد الرحمن السيوطي عليه الرحمه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام حضرات پڑھ لیں الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى اليك واصحابك واهل بيتك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا نعمت الله امام اهل سنت کے ایک کلام سے اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں مجھ سے زیادہ حسین لہجے والے لب و لہجے والے موجود ہیں لیکن اگر اپ اس غلامی میں میرے ساتھ شریک ہو جائیں گے تو میرا حوصلہ اور زیادہ بلند ہو جائے گا اعلی حضرت کہتے ہیں رخ رخ دن ہے یا مہر سما رخ اللہ حضرت کہتے ہیں حضور کے چہرے کے بارے میں پڑھا تو سمجھ نہیں آ رہی حضور کے چہرے کو دن کہوں یا پھر رات کہوں کیا کہوں رخ چہرہ میری طرف اٹھا کر جتنے بھی احباب نیچے چہرہ نیچے جھکا کر بیٹھے وہ میری طرف دیکھیں رخ رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں دن ہے مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں شب زلف یا مشک خطا یہ بھی نہیں وہ میں آگے چلتا ہوں اگلا مصرع اعلی حضرت نے کیا لکھا بلبل نے گل ان کو کہا بلبل نے گل ان کو کہا قمری نے سر دے جا جا حیرت نے چھج لا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں
इस जोर पर खुर्शीद सूरज खुर्शीद था किस जोर पर क्या बड़े के चमका था कमरे बेपर्दा जब वो रुख हुआ बेपर्दा जब वो रुख हुआ ये बेपर्दा जब वो रुख हुआ ये बे नहीं वो नहीं रुख दिल है या मेरे समा ये भी नहीं वो भी नहीं। अब तवज्जो मेरी तरफ। आपने खिताब लाजवाब सुना। मेरी बड़ी सादी बातें हैं। हुजूर की विलादत के हवाले से मैंने एक लंबी इबारत उलमा की गोश गुजार की, आप हजरात को सुनाई है। अब तवज्जो मेरी तरफ रखें। मेरे आका के गुलामों सरवरे कायनात साहिब लौलाक शफी मुअज्जम नूर मुजस्सम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत होती है। आप दुनिया में तशरीफ लाते हैं और ये दौर ऐसा दौर था कि इमाम कस्सलानी लिखते हैं कानत कुरैशन फी जद्बिन शदीदिन कानत कुरैशन फी जद्बिन शदीदिन। इमाम कस्सलानी लिखते हैं फरमाया ये बड़ा मुश्किल दौर था, तंगी का दौर था, काहत साली थी, पानी का कतरा भी नहीं मिलता था, सब्जे का नामो निशान नहीं था, जानवर भूख से बिलक रहे थे, बच्चे भूख से रो रहे थे, जानवर प्यास की वजह से हड्डियों का ढांचा बन गए थे। बड़ा अजीब एक सामा बन गया, एक अजीब मंजर बन गया। हर एक मक्के का शख्स कोई कहां गिरा पड़ा है, कोई कहां गिरा पड़ा है। इमाम कस्तलानी फरमाते हैं लेकिन जैसे ही हुजूर की विलादत बासआदत हुई फख दर्रतिल अर्द फरमा जमीन के ऊपर सब्जा ही सब्जा नजर आया, ऐसी काया पलटी, अचानक इनकलाब आया, ऐसी तब्दीली आई। फरमाया हर तरफ सब्जा ही हर तरफ जो तवज्जो किए बैठे वो बोले हर तरफ सब्जा ही सब्जा है। वहुमिलतिल अश्यार दरख्त जिनकी टहनियों पे पत्ते ढूंढने से भी नहीं मिलते थे लेकिन जैसे ही हुजूर की आमद होती है हुजूर की विलादत होती है फरमाया दरख्त की टहनियां पत्तों से भर गई। तुम्हें नहीं समझ आई ना कि हुजूर आए या नहीं आए, इन दरख्त के पत्तों को पता लग गया हुजूर आ गए हैं। लम यब का शरीर और मलिक मिमनों की दुनिया सुनने वाले भाई थोड़ा और आवाज को जो है ना साफ कर दे। लम यब का शरीर और मलिक मिमनों की दुनिया इल्ला अस्बह मनकूसा फरमाया अब हुजूर आ गए हैं, अब किसी की बादशाही नहीं चलेगी, अब किसी का सिक्का नहीं चलेगा। जब तक बादशाहियां चलती थी चलती रही, जब तक सिक्का चलता रहा, जब तक किसी का नाम लिया जाता रहा, लेकिन आज के बाद मेरे और आपके नबी की अम्मा फरमाती है लम यब का शरीर मलिक मिमनो के दुनिया इल्ला अस्बह मनकूसा। मैं लाखों सलाम भेजो उस नबी की विलादत पर। फरमाया जब सुबह हो तो सारी कायनात के मशरिक के बादशाह मगरब के बाद शुमाल के बादशाह जनूब के बादशाह जितना कायनात में बादशाह थे उनके जो तख्त थे दरबार के अंदर जिन पर वो बैठकर हुकूमत चलाया करते थे, आर्डर जारी किया करते थे, फरमान जारी किया करते थे, लोगों को सजाएं दिया करते थे। फरमाया लेकिन वो सुबह जब नमूदार हुई सुबह तैबा में बटती है बाड़ा नूर का सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। फरमाया जब वो सुबह नमूदार हुई जिसके अंदर हुजूर ने आना था फरमाया फिर अल्लाह ने पसंद न किया कि बादशाहों के तख्त यूं पड़े रहे। फरमाया लम यबका शरीरो मलिक मिमनों की दुनिया अल्लाह ने तमाम कायनात के बादशाहों के तख्त उलट के रख दिए। फरमाया तुम्हें नहीं पता मेरे नबी आ गए, अब तुम्हारे तख्त नहीं चलेंगे, अब तुम्हारा सिक्का नहीं चलेगा, अब तुम्हारी हुकूमत नहीं चलेगी, अब तुम्हारा झंडा बुलंद नहीं होगा, अब काबे का पासवा आ गया है, अब
काबे का मुतवल्ली आ गया है, अब सिहाबा का आका आ गया है, आमना का चांद आ गया है, फारां की चोटियों से तुलो होने वाला मोहम्मद अरबी आ गया है, पत्थरों को कलमा पढ़ाने वाला नबी आ गया है, चांद को उंगली के इशारे से तो टुकड़े फरमाने वाला नबी आ गया है, और मेरे वो नबी आ गए हैं जिनके अबरों के इशारे पे सूरज पलक के आएगा, वो नबी आ गए हैं। अब हुकूमत किसी के नहीं चलेगी, तख्त अल्लाह ने उलट के रख दिए। तुम्हें आज तक समझ नहीं आई नबी आ गए हैं, कहते हो क्यों मिलाद मनाया? मैंने कहा ये तो बादशाहों के तख्तों ने भी उलट कर दिखा दिया, बता दिया कि लोगों तुम्हें मुबारक हो, वो आ गए जिसके लिए कायनात बनाई गई थी। और आगे चलिए, मैं इंतहाई मुख्तसर कर रहा हूं। फरमाया मर्रतिल वहूश इलल मशरिक इलल मगरिब बिल बिशारात। हाय हाय, अफसोस की बात है, ये जानवर जमीन के ऊपर रींगने वाले जानवरों को पता लग गया, जमीन के ऊपर चलने वाले चीरने फाड़ने वाले दरिंदों को पता लग गया। ये जानवर जो आदम के दुश्मन है, ये चीता है, ये शेर है, ये जितने जानवर है इंसान के दुश्मन है। अल्लामा नबहानी कहते हैं, इमाम कस्तलानी कहते हैं, तू अंधा हो गया है, तुझे नबी का आना समझ नहीं आया। कायदे आजम डे मनाया जाए, तेरा कलम उठता नहीं है, तू कभी फतवा नहीं लगाता। उलमाए देवबंद का 100 साल जश्न मनाया जाए, कभी तेरा कलम गैरत का रह नहीं लेता है। अगर मजदूर डे मनाया जाए, तेरे कलम को कभी गैरत नहीं आई, तेरा इल्म कभी जोश नहीं मारता है। अगर माँ का दिन मनाया जाए, तो फिर कभी तेरे इल्म के अंदर भोचाल नहीं आता है। लेकिन जब भी सरकार के मिलाद की खुशी में ये सुन्नी बैठकर हुजूर के जिक्र की महफिल सजाते हैं, तेरा कलम इतना बेहैरत हो जाता है, तेरे फतवे इतना जुर्रत वाले हो जाते हैं। तू कहता है नबी का मिलाद मनाना शिर्क है। मैंने कहा सुन जरा, जब से कायनात बनी है, इमामे इब्ने कसीर लिखते हैं, इमामे हल्बी लिखते हैं, इमामे बहकी लिखते हैं, इमामे यूसुफ साले शामी लिखते हैं, इमामे साले शामी लिखते हैं, इमामे अबू नुएम अस्फहानी लिखते हैं, इमाम इसके अलावा इमाम इब्ने साकिर लिखते हैं, इमामे नबहानी लिखते हैं, तमाम सीरत वाले लिखते हैं। पर मैं जब से कायनात बनी है, इन इबलीसा रन अरबा रन्नात, जब से कायनात बनी है शैतान 4 मर्तबा रोया है। तवज्जो मेरी तरफ करना, मैं अपने नौजवानों से मुखातब हूं, हाथ बांध के अर्ज करूंगा, मेरे आने के मकसद को समझ जाइए। वल्ला बिल्ला सुम्मत अल्लाह, मैं अपनी खिताबत नहीं दिखाने आया, मैं आपको होश के नाखून दिलाने आया हूँ, आपको बतलाने आया हूँ, आप उसका मिलाद मना रहे हैं जिन्होंने कब्र के अंदर काम आना है, आप उसका मिलाद मना रहे हैं जिन्होंने गारों में आपके लिए रो के लिए रो रो कर दुआएं मांगी, आप उसका मिलाद मना रहे हैं जिन्होंने रातों की तन्हाइयों में उठ उठ कर आपके लिए दुआएं मांगी है, आप उस नबी का मिलाद मना रहे हैं जिन्हें पत्थर मारे गए लेकिन फिर भी मुस्कुराकर कहा या अल्लाह इन पर अजाब नाजिल कर सकता है, इन्हें हिदायत का नूर नहीं अता कर सकता, आप उस नबी का मिलाद मना रहे हैं जिन्हें इन नकल मजनून कहा गया। आज अगर मुझे मरकजी जामे मस्जिद नूर चिश्तियां का इमाम हो, अगर मेरे मस्जिद के बाहर कोई मुझे मजनून कह दे, मैं मस्जिद छोड़ देता हूं, जब तक उसे घसीटूंगा नहीं, जब तक उसे गालियां नहीं दूंगा, जब तक छितर नहीं लगवाऊंगा, मेरे कलेजे को ठंड नहीं पड़ती है। लेकिन लाखों सलाम उस प्यारे नबी पर, इकबाल कहते लिखना नहीं आता तो मेरी जान पढ़ाकर हो जाएगी तेरी मुश्किल आसान, पढ़ाकर पढ़ने के लिए अगर तुझे कुछ न मिले तो चेहरों पर लिखे दर्द के उनवान, पढ़ाकर लारैब तेरी रूह को तस्कीन मिलेगी, तू कुर्ब के हाथ में कुरान पढ़ाकर आ जाएगा इकबाल, तुझे जीने का करीना तू सरवरे कौलैन के फरमान। मेरे आका के गुलामों, आप उसका मिलाद मना रहे हैं जिन्होंने रातों की तन्हाइयों के अंदर उठ उठ के दुआएं मांगी। नारे रिसालत, नारे हैदरी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, उलमाए सुन्नत। आगे चलिए, हम किन का मिलाद मना रहे हैं? उनका मिलाद मना रहे हैं। फरमाया दरिंदों को भी पता लग गया, ये दो पांव पे चलने वाले इंसान को नहीं आज तक पता चला, 1441 साल गुजर गए, आज भी पूछ रहा है मिलाद कहाँ लिखा है, मिलाद कहाँ लिखा है, मिलाद कहाँ लिखा है। वो किसी महफिल के अंदर, इंडिया के किसी शहर के अंदर हुजूर की जुल्फ का दीदार कराया जा रहा था, एक ऊंची सलवार वाला आया, उसने कहा ये आपके पास दलील क्या है, ये हुजूर की जुल्फ मुबारक
मुबारक है। तो एक बड़े खुशनुमा अकीदे वाले एक आलिम साहब उठे, उन्होंने गुस्से में आकर चैलेंज करते हुए बड़े गुस्से में आकर कहा इसकी दलील बाद में दूंगा, पहले तुम ये बताओ कि तुम वाकई अपने वालिद से हो या नहीं हो, इसकी दलील क्या है, तुम वाकई हलाली हो या नहीं हो, इसकी दलील क्या है। आगे से उसने तड़प के कहा, क्योंकि अपनी इज्जत की बात आई थी, क्योंकि अपनी गैरत की बात आई थी, तो यहाँ मौलवी का कलेजा फटने के करीब आ गया, वहां मौलवी की आंखों से आंसू छलक पड़े, उसके जब्त के बंधन टूट गए, सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, उसका खून जोश मारने लगा। उसने कहा, मेरे मोहल्ले वालों से जाकर पूछो कि मैं हलाली हूं, मैं हरामी नहीं हूं। आलिम साहब ने झूम कर कहा, अगर तेरे मोहल्ले वाले कहे कि तू हलाली है तो मैं मान जाऊं, इतने मुसलमान कह रहे हैं ये मुस्तफा की जुल्फ का बाल है तो तू क्यों नहीं मान है, मुझे समझ नहीं आती है, आज तक दलील पूछ रहे हैं, मुझे बताइए कब्र के अंदर हुजूर पूछेंगे कलमा पढ़ता था तो कोई गवाही लेकर आ कि तू मेरा कलमा पढ़ता था, फिर तेरी सिफारिश करेंगे हशर के मैदान के अंदर जब जान पे बनी होगी, जब जनाबे आदम से लेकर जनाबे ईसा तक सब कहेंगे इज़हबो इला गैरी, चले जाओ हमें तो अपनी फिक्र दामनगीर है, उस वक्त हुजूर नारा लगाएंगे अनलहा अनलहा, आओ जरा कहां भटक गए, कहां फिरते रहे, आओ मेरा दरवाजा है, आओ आज उस वक्त तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जब तक एक एक उम्मती को सीने से लगाकर जन्नत का दूल्हा नहीं बनाऊंगा। मेरे आका के गुलामों आला हजरत कहते हैं, लावा रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, बाप भी प्यार करता है तो इस बाप के प्यार की भी हद आ जाती है, माँ प्यार करती है तो माँ के ममता की भी आखिर हद आ जाती है, उस्ताद प्यार करता है तो उस्ताद की शफकत की भी हद आ जाती है, मुर्शिद प्यार करता है तो फिर मुर्शिद की मोहब्बत की भी हद आ जाती है। लेकिन मेरे आका के गुलामों, हर मोहब्बत का किनारा मिल जाएगा, मुस्तफा की अपनी उम्मत से मोहब्बत का किनारा कभी नहीं मिल सकता, कायनात के अंदर ढूंढते रह जाओ हुजूर जैसा रहमत वाला नबी मिल नहीं सकता, शफकतों वाला नबी मिल नहीं सकता। और आज के बाद ये अहद करें, हम टूट कर अपने आका से प्यार करेंगे, हम बिना पूछे हुजूर से मिलाद, हुजूर का मिलाद करेंगे, बताएंगे हमें लिखे हुए की देखने की जरूरत नहीं है, हम बिन देखे हुजूर का मिलाद मनाते हैं, बगैर दलील के हुजूर का मिलाद मनाते हैं। अल्लामा कस्तलानी फरमाते हैं, मरतिल वहूशो इलल मशरिक मिनल मशरिक इलल मगरिब, फरमाया जब मशरिक के दरिंदे मशरिक वालों से मगरिब वालों से मिलने लगे तो आपस में कहने लगे, बिल बिशारात तुम्हें मुबारक हो, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, आमना के लाल आ गए हैं, तुम्हें मुबारक हो, जेओ जामिन सैर करनो सारा गुलशन सीस नवावे, जे रखे हाथ विच फुल्ला दे हाथ फुल्ला विच रल जावे, बिजली डरती चमक न मारे जे तैवड़ी मथे पावे, तौबा एदा हुस्न नबी दा जिदी छाल छली न जावे। ये बड़ी इज्जत वाले नबी हैं, दरिंदे भी हुजूर का मिलाद मना रहे हैं, इंसान अभी तक सोच रहा है, वो यहूदी वो नसरानी वो हिंदू वो चांद की जमीन पर कदम रख चुके हैं, हम आज तक भी उसी अंधेरे में भटक रहे हैं, आज भी हम दलील मांग रहे हैं, हुजूर का मिलाद मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए। मैंने कहा ऐसे नबी का मिलाद मनाना चाहिए जिसने तुझे इज्जतें अता की हैं, ऐसे नबी का मिलाद मनाना चाहिए जिसने माँ के सर पर आंचल रखा है, ऐसे नबी का मिलाद मनाना चाहिए, माओं को तो बाजारों में बेचा जाता था लेकिन मुस्तफा ने आकर बताया कि माँ की शान कितनी है, हुजूर ने आकर बताया कि माँ के कदमों के अंदर अल्लाह ने जन्नत रखी है, ऐसे नबी का मिलाद मनाना चाहिए कि जिस नबी ने आकर बताया, पहले तो बाप को जो है घसीटा जाता था, बाप को बेइज्जत किया जाता था, मेरे हुजूर ने आकर बताया कि बाप जन्नत का दरमियान वाला दरवाजा है, इसकी इज्जत करना, उस नबी का मिलाद मनाना चाहिए। मैंने कहा उस नबी का मिलाद मनाना चाहिए, पहले बहनों को बेचा जाता था, पहले बेटियों को जिंदा जमीन में दफन किया जाता था, मेरे नबी ने आकर बताया बेटियों की इज्जत क्या है, मकाम क्या है, उस नबी का मिलाद मनाना चाहिए, पहले नौकरों के साथ नारवा सलूक किया जाता था, मेरे नबी ने आकर बिलाल को पकड़कर काबे की छत पे खड़ा कर दिया, कहा उस नबी का मिलाद मनाना चाहिए, उस आमना के लाल का मिलाद मनाना चाहिए। आगे चलिए, वकजालिका अहलुल बिहारे युबश्शिरु बादहुम बादा, फरमाया समंदरों को भी पता लग गया, इंसान आज तक सोच रहा है, समंदर के कतरों को पता लग गया, जहरा के बाबा आ गए हैं, समंदर की लहरों को पता लग गया, सरकारे दो जहां आ गए हैं, समंदर की सरकश
सरकश मौजू को पता लग गया हुजूर आ गए हैं, समंदर में तैरने वाली मछलियों को पता लग गया हुजूर आ गए हैं, समंदर के अंदर जितनी मखलूकात है इनको पता लग गया हुजूर आ गए हैं। मैं कलमा भी पढ़ता हूँ फिर नबी की इज्जत पर उंगली भी उठाता हूँ, मैं कलमा भी पढ़ता हूँ फिर नबी की इज्जत को तराजू के अंदर तोड़ता भी हूँ, तो फिर मुझसे बेहतर वो दरिंदे है, मुझसे बेहतर वो जमी के ऊपर रेंगने वाले कीड़े है, मुझसे बेहतर वो समंदर की मछलियां है, तो कम से कम इतना तो जानती है कि मोहम्मद का मिलाद कैसे मनाना चाहिए, मुस्तफा का मिलाद कैसे मनाना चाहिए। और मेरा मन चाहता है जिसका मिलाद मैं पढ़ रहा हूँ, किसी पंजाबी शायर ने बड़े सोने लफ्ज बोले हैं, अगर आपका शौक विजदान सलामत हो तो थोड़ा सा पढ़ ले, सोजो गुदास नहीं है, आवाज नहीं है लेकिन दिल का सुरूर है, अगर आप मेरे साथ हम सभा होकर शरीक हो जाएंगे तो लुत्फ आ जाएगा। किसी आशिक ने बड़े सोने लफ्ज बोले, कहा है बेसबरी बड़ी दिलों को सबर आवे, है बेसबरी बड़ी दिलों को सबर आवे, तुझे मुखरी ससानो तुझे मुखरी ससानो मुखशाला आतो को भाई तेरे में सर से कर पड़ ले, तुझे मुखरी ससानो मुखशाला नजर आवे, बेसबरी कड़ी बलो सबर आवे, बे सबरी कड़ी बलो सबर आवे, जदे मुखरी ससानो मुखशाला। सैयद आमिना फरमाती हैं, फरमाया मेरे बेहड़े में मेरा हबीब आया, मेरा नबी आया, अजमत वाले नबी आए, आने से पहले अंदाज क्या है, आज कहीं बच्चा पैदा होने लगे तो दाई का पहले इंतजाम कर लिया जाता है, या फिर अस्पताल में ले जाते हैं लेडी डॉक्टर के पास। फरमाया जब मेरे नबी की विलादत का वक्त हुआ, लम यालम अहदुम मिन कौमी ज़करु वला उनसा, फरमाया किसी मर्द को किसी औरत को पता नहीं था कि आज विहड़े आमिना में मुस्तफा की आमद है, किसी को नहीं पता था। वा अन्नी लवाहीदतुन फिल मंजिल, मैं घर में तनहा थी। और जब विलादत का वक्त होता है तो औरत को घुटन होती है, तवज्जो, मैं हाथ बांध के अर्ज करूंगा, मैं बड़ी मेहनत करता हूँ, मैं रटी रटाई बातें करने का आदी नहीं हूँ, मेहनत करके आता हूँ, इबारत याद करके आता हूँ, असल किताबों से मेहनत करके आता हूँ, जहां भी जाता हूँ और पूरी जाफिशानी से मोहब्बत से हुजूर का पैगाम सुनाता हूँ। अब आप तवज्जो मेरी तरफ रखें, मेरे आने का मकसद पूरा हो जाएगा। सैयद आमिना फरमाती है मुझे घुटन होने लगी, बेकरारी होने लगी, वह अन्नी लवहीदतुन फिल मंजिल, मैं घर में तनहा थी। वह अब्दुल मुत्तलिब फित तवाफ, और हुजूर के दादा तवाफ काबा कर रहे हैं, तवाफ काबा कर रहे हैं। फरमाया मुझे घुटन होने लगी, फसमियतु वजबतन शदीदतन, मैंने एक सख्त आवाज सुनी, तवज्जो मेरी तरफ, मैंने एक हैबतनाक आवाज सुनी, वह अमरन अजीमन एक अजीब मुआमले की आवाज सुनी। फरमाया ऐसे सुनी ही थी, अचानक क्या हुआ, फरमाया रआई तो का अन्न जिनाह तैरन, फरमाया मैंने आसमान के ऊपर उड़ते हुए परिंदों को देखा। तवज्जो मेरी तरफ, ये बच्चे जो आपस में चेमे गोया कर रहे हैं, तवज्जो मेरी तरफ रखें, इन बच्चों को खामोश बिठाएं। सैयदा पाक फरमाती हैं, फरमाया मुझे घुटन होने लगी और अचानक क्या हुआ, रआई तो का अन्न जिनाह तैरन, फरमाया मैंने आसमान के ऊपर परिंदों का एक हुजूम देखा। फरमाया का अन्न जिनाह तैरन अबयस व सफेद परों वाले परिंदे थे, फरमाया वो जैसे ही आए, और परिंदे हमारे करीब आते हैं, मानुष नहीं होते हैं, हम करीब जाना भी चाहें तो वो उड़ जाते हैं। फरमाया ये परिंदे आम नहीं थे, अल्लाह ने इन्हें मुस्तफा की अम्मा के लिए, मुस्तफा की अम्मा की नौकरी के लिए भेजा था। फरमाया वो परिंदे करीब आते गए, करीब आते गए, करीब आते गए, कद मसहा अलाफ आदि, उन्होंने अंदर मेरे अंदर जिस्म के अंदर की बेचैनी को अल्लाह ने देख लिया था। अल्लाह ने परिंदों को भेजा तो उन परिंदों ने अपने पर
پروں کو میرے سینے پر میرے بدن اقدس پر اپنے پروں کو بھیجا پھیرا فرمایا پھیرنے کی دیر تھی فذهب عني الخوف فرمایا سارا خوف دور ہو گیا فرمایا ابھی میں بیٹھی تھی رأیت نسوة اچانک میں نے دیکھا کئی عورتیں اکٹھی ہو کر آئی فرمایا ایسی حسین چہرے والی تھی رأیت نسوة فرمایا ایسی حسین چہرے والی تھی ان کے قد اتنے بڑے بڑے تھے فرمایا جیسے کھجور بڑی ہوتی ہے جیسے کھجور لمبی ہوتی ہے فرمایا ان کے قد بھی بڑے بڑے تھے وہ آئی فرماتی ہے جیسے ہی میں نے انہیں دیکھا میں نے کہا واہ غوثا ہائے فریاد ہائے فریاد یا غوثا ہے فریاد من اين علمنا هؤلاء تمہیں کیسے پتا چل گیا کہ آج میرے بہڑے میں میرا بچہ تشریف لا رہا ہے آج میرے بہڑے کے اندر محمد عربی تشریف لا رہے ہیں فرماتی ہے جیسے ہی میں نے بات کی تو انہوں نے مسکرا کر کہا فرمایا یہ مریم ہے یہ آسیہ ہے یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے کس لیے آئی ہے یہ مصطفیٰ کی اماں کی دائی بن کے آئی ہے یہ حضور کی اماں کے دل کو قرار دینے کے لئے آئی ہے یا حفظ نبی فرمایا انہوں نے مجھے اپنے گھیرے میں لے لیا مجھے تسلیاں دینے لگی مجھے دلاسا دینے لگی حتیٰ کہ میرے نبی کی اممہ فرماتی ہیں فرمایا فَإِذَا أَنَا بِتَاجٍ أَبْيَضٍ میں نے اچانک دیکھا آسمان کے اوپر ایک بہت بڑا تاج ہے اور اتنا بڑا تاج ہے فرمایا مُدُّهُ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ فرمایا وہ تاج آسمان و زمین کے اندر پھیل گیا اتنا بڑا تاج تھا حالانکہ تاج جو ہوتا ہے سر پہ رکھنے کے لیے ہوتا ہے تو جتنا بڑا سر ہوتا ہے تاج اتنا بڑا ہوتا ہے لیکن نبی کی اممہ فرماتی ہیں فرمایا تاج پھیلتا گیا زمین اور آسمان کے درمیان مجھے تاج ہی تاج نظر آیا اچانک کسی کہنے والے نے کہا خذو عن اعین الناس کہا میرے نبی کو کائنات کی آنکھوں سے چھپا لو فرمایا حضور کو چھپا دیا گیا فرمایا اس کے بعد سیدہ آمینہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا تین جھنڈے آئے جبریل لے کر آئے ایک جھنڈے کو مشرق میں لگایا ایک جھنڈے کو مغرب میں لگایا اور ایک جھنڈے کو وعلا من علا زہر القابہ کعبے کی چھت پہ لگایا لگانے کے بعد میرے رسول کی اممہ فرماتی ہے میں نے اچانک دیکھا فرشتے آئے ان کے ہاتھوں میں نور کے برتن تھے فرمایا ہر برتن کے کنارے پر نور کی جھالریں لٹک رہی تھی فرمایا میں نے دیکھا وہ فرشتے میرے وہ چند لمحوں کے معصوم سونے سونے بچے سے گفتگو کرنے لگے کہنے لگے یا رسول اللہ یا نبی اللہ ہم خود نہیں آئے ہمیں رب نے بھیجا ہے میرے حضور کے غلاموں سیدہ پاک فرماتی ہے میں حیران ہو گئی ابھی بچہ پیدا ہوا ہے یہ بولنا بھی جانتا ہے یہ سننا بھی جانتا ہے یہ گفتگو کرنا بھی جانتے ہیں فرشتہ اس سے گفتگو کر رہا ہے فرمایا فرشتوں نے کہا یا نبی اللہ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ ہذہ الدنیا شرقہا وغربہا وبرہا وبحرہا یا رسول اللہ آج اللہ نے مشرق مغرب شمال جنوب خشکی تری کو اللہ نے ساری کائنات کو اس تھال کے اندر جمع کر دیا ہے آپ کے لیے اے حبیب ہذہ الدنیا شرقہا یہ دنیا کا مشرق ہے یہ دنیا کا مشرق ہے یہ دنیا کا ذرا توجہ سے سننا جتنے حضور کے غلام ہو آپ ذرا غور سے سننا ہذہ الدنیا شرقہا یا رسول اللہ یہ دنیا کا مشرق ہے وغربہا یہ دنیا کا مغرب ہے وبرہا یہ دنیا کا خشکی والا حصہ ہے وبحرہا یہ دنیا کا سمندروں والا حصہ ہے اقبل یا حبیب اللہ اقبل یا حبیب اللہ اقبل یا حبیب اللہ علی ای ناحیت شئت منہا سونیا اب آپ کی مرضی ہے چاہے تو مشرق پہ قبضہ فرمائے اقبل یا حبیب اللہ علی ای ناحیت شئت منہا چاہے تو مغرب پہ قبضہ فرمائے اقبل یا حبیب اللہ اے حبیب چاہے تو خشکی پہ قبضہ فرمائے اقبل یا حبیب اللہ اگر چاہے تو پھر سمندروں پہ قبضہ فرمائے میرے نبی کی اممہ فرماتی ہیں فرمایا میں نے غور سے دیکھا میرا بچہ کرتا کیا ہے مشرق پہ قبضہ فرماتا ہے مغرب پہ قبضہ فرماتا ہے شمال پہ قبضہ فرماتا ہے جنوب پہ قبضہ فرماتا ہے سمندروں پہ خشکی پہ میرے حضور کی اممہ فرماتی ہیں میں تو پہلے ہی حیرت زدہ تھی لیکن سرکار نے ننہ سونا سونا پیارا پیارا وہ سونا معصوم ہاتھ مبارک اٹھایا اچھا مجھے بتائیے میں ذرا اشارہ کروں گا اشارے سے سمجھئے گا جو بچہ پیدا ہوتا ہے چند لمحوں کا بچہ اتنا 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 اتنا
बदन इतना होता है, वो गोश्त का लोथड़ा होता है। मेरे हुजूर फरमाते जब मैं दुनिया में आया, मेरे नबी की अम्मा फरमाती है वलित तो मख्तूनन, तुम आते हो तो तुम्हारा खतना किया जाता है। जब मेरे नबी दुनिया में आए, मेरे नबी का खतना हो चुका था, और आज मैंने बयान भी किया। इमाम सियूती कहते हैं फरमाया तुम्हारा खतना तुम्हारे इलाके के नहीं करते हैं, तुम्हारा खतना तुम्हारे इलाके के जो अहबाब होते हैं वो करते हैं। और खतना करने का तरीका क्या होता है? ओ जी, ओ ऊपर देखे वो परिंदा उड़ रहा है, नीचे से कट लगा दिया जाता है। ये हंसने की बात नहीं है। मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लामा सियूती लिखते हैं, फरमाया मुख्तलिफ रिवायात हैं, एक रिवायत ये भी है मेरे हुजूर का खतना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सैयदी मुर्शदी मेरे हुजूर का खतना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने किया। लेकिन सैयदा पाक फरमाते हैं वलित तो मख्तूनन, जब मैंने अपने बच्चे को जन्म दिया तो खतना हो चुका था। मकहूलन, आंखों में काजल भी लगा हुआ था। मकसूलन, हुजूर गुस्ल भी करके आए थे। फरमाया मलबूसन, हुजूर नूर का लिबास पहन के भी आए थे। और फरमाया मदहूनन, हुजूर के सर मुबारक में तेल भी लगा हुआ था। बन सवर के आए, निखर कर आए, सोहरे बन के आए, खूबसूरत बन के आए। फरमाया और फिर उसी चंद लम्हों की जिंदगी में मेरे आका ने अपने घुटनों मुबारक को जमीन पे रखा और फिर सजदे में गए। और फिर हम गुनहगारों के लिए दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा फिर ले उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी गुनहगार उम्मत की मगफरत फरमा। यहां इकबाल का कलम वजद में आ गया, कहा ये हुजूर हैं जो तुम्हें निभा रहे हैं, वगरना इस लायक नहीं हो, पत्थरों की बारिश होती जो तुम काम कर रहे हो। जब ज़ैनब नामी बच्चियों के साथ जिना किया जाता है तो फिर कौमों के चेहरे बिगड़ने चाहिए। जैसे आज माए अपने बच्चों को बेचने के लिए तैयार है तो फिर कौम के ऊपर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। जब ओपन तौर के ऊपर एक तरफ से टेलीविजन चले और दूसरी तरफ से मस्जिद की अजान हो रही हो और फिर भी हमारे दिल में अल्लाह का खौफ ना आए तो फिर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। जब एक तरफ से एक बाप पले कार्ड उठाकर कहे मैं अपने बच्चे बेचने के लिए तैयार हूँ, मैं अपने बच्चों को नहीं खिला सकता, तो उस वक्त कौम पर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। जब आसिया मलूना को छोड़ दिया जाए और गाजी मुमताज कादरी को फट्टे चढ़ा दिया जाए तो फिर कौम पर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। फरमाया जब उलमा को जेलों में डाला जाए और मोहम्मद अरबी के दुश्मनों के साथ यारियां बढ़ाई जाए तो फरमाया फिर कौम पर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। और जब बच्चे थर के अंदर पानी की एक एक घूंट को तरसे और हमारे हुक्मरानों के एक एक घड़ी हाथ की लाखों की हो, फरमाया फिर कौम पर पत्थरों की बारिश होनी चाहिए। लेकिन पंजाबी शायर कहता है, अल्लाह फरमाता है वमा कान अल्लाह लियुअज़्ज़िबहुम वअंत फीहिम औदिया ने मेनू हयामा इना दे विच तू वसना है। हबीब अगर आप ना होते दरमिया में मैं आग लगा देता। और इकबाल ने भी अपने अंदाज में कहा, कहा हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नम भी ना हो, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नम भी ना हो, चमन तहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, हो ना ये साकी तो मैं भी ना हो, खम भी ना हो, बस्मे तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो। खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तपिश आमादा इसी नाम से है। कहा तुम्हारी नब्ज़ चल रही है तो ये सदका मोहम्मद के नाम का है, ये आसमां खड़ा है सदका मोहम्मद के नाम का है, ये चल रही है ये सदका मोहम्मद के नाम का है, दरियाओं की रवानी ये सदका मोहम्मद के नाम का है, ये सब्ज़े का हुस्न ये सदका मोहम्मद के नाम का है, ये तारों की चमक सदका मोहम्मद के नाम का है, ये सूरज की किरणें ये सदका मोहम्मद के नाम का है, ये आसमान की वसत ये सदका मोहम्मद के नाम का है, जन्नत का जमाल सदका मोहम्मद के नाम का है, जन्नत की हुरू का हुस्न सदका मोहम्मद के नाम का है, उलमा की पगड़ियां सदका मोहम्मद के नाम का है, ये मस्जिदों के अंदर अज़ानें सदका मोहम्मद के नाम का है, कुरान की तिलावतें सदका मोहम्मद के नाम का है, हमारे सीनों में कुरान का आना सदका मोहम्मद के नाम का है, मिंबरों पर सरकार की मदाखानी करना सदका मोहम्मद के नाम का है, हमारी आंखों का नूर सदका मोहम्मद के नाम का है, हमारे सीने का जमाल सदका मोहम्मद के नाम का है, नौजवानों की जवानी सदका मोहम्मद के नाम का है, औरतों के सर पर आंचल सदका मोहम्मद के नाम का है, हमारी फसलें सदका मोहम्मद के नाम है, हमारे
बाबाओं की ताकत है, सदका मोहम्मद के नाम का है। बहते हुए झरने सदका मोहम्मद का नाम है। आसमान की वसत सदका मोहम्मद का नाम है। फरमाया जिब्रील की ताकत सदका मोहम्मद का नाम है। अगर मोहम्मद का नाम निकाल दो जमाने को आग लग जाए, वो सदका मोहम्मद का है। कुदरत इश्क से हर पस्त बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से कर दे। और अगर आपका विजदान सलामत हो, तवज्जो मेरी तरफ, कारी साहब तवज्जो मेरी तरफ, ये हुजूर के कल्ब अथर पे कुरान नाजिल हुआ। और अगर आपका विजदान सलामत हो तो मैं अरबी लहजे में थोड़ा सा सूरह रहमान में से सुना दूं। अगर आप बेदार बैठे हैं तवज्जो है जी, आप हजरात की बेदारी के साथ बैठे। औजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ذواتا أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. फरमाइए सदका हुजूर का है, हुजूर के नाम का है। अगर इसको निकाल दो फिर कुछ भी नहीं बचता है कायनात में। कायनात में बोले ना जरा, कायनात में कुछ नहीं बचता है। पैगाम ये देकर जा रहा हूं कि अगर हुजूर का मिलाद मनाना है तो फिर पक्के नमाजी बने। गलियां तो सजाई, चरागा तो किया, कुमकुमे लगाए, लेकिन अंदर के अंधेरे कब भगाओगे? हुजूर का मिलाद मनाना है तो फिर किसी यतीम के सर पर हाथ फेरे, ये मिलाद है। अगर हुजूर का मिलाद मनाना है, किसी भूखे को खाना खिलाकर देखें, ये हुजूर का मिलाद है। अगर हुजूर का मिलाद मनाना है तो फिर किसी बेवा के घर के अंदर उसकी जवान बेटियों की डोली उठाकर देखें, ये हुजूर का मिलाद है। अगर मिलाद मनाना है तो फिर मस्जिदों को आबाद करके देखें, ये हुजूर का मिलाद है। और अगर मिलाद मनाना है, जवानों अपनी जवानियां हुजूर के नाम पर कुर्बान करना सीखो, ये हुजूर का मिलाद है। अगर मिलाद मनाना चाहते हो, पांच वक्त के नमाजी बन जाओ, ये हुजूर का मिलाद है। अगर मिलाद मनाना चाहते हो, सच्चा मिलाद मनाना चाहते हो, आज के बाद वादा कर लो झूठ नहीं बोलेंगे, ये हुजूर का मिलाद है। आज के बाद वादा कर लो गीबत नहीं करेंगे, ये हुजूर का मिलाद है। आज के बाद वादा कर लो बूढ़े माँ बाप का दिल नहीं दुखाएंगे, ये हुजूर का मिलाद है। बूढ़ी माँ के बालों से पकड़कर घसीटेंगे नहीं, ये हुजूर का मिलाद है। माँ बाप को धक्के नहीं देंगे, ये हुजूर का मिलाद है। किसी गरीब का हक नहीं खाएंगे, ये हुजूर का मिलाद है। किसी बेवा के ऊपर जुल्म नहीं करेंगे, ये हुजूर का मिलाद है। रोते हुवों को और ज्यादा नहीं रुलाएंगे, ये हुजूर का मिलाद है। और किसी के लबों पे मुस्कुराहट लेकर आएंगे, ये हुजूर का मिलाद है। और अगर मिलाद मनाना चाहते हो, गलियों के अंदर हुजूर का पैगाम दो, यारो आ जाओ नमाज पढ़ते हैं, आओ यार कुरान सुनते हैं, आओ यार हुजूर का फरमान सुनते हैं, आओ यार जीना कैसा। रात चिश्तियां शरीफ के अंदर महफिल थी, एक नौजवान आया, बड़ा ऊंचे लंबे कद वाला, बड़ी सोनी शक्ल वाला। आज मैंने नमाज जुमा के बाद उसका जनाजा पढ़ाया, उसकी गर्दन मुबारक यूं
सीधी तरफ काबा मुअज्जमा की तरफ मुड़ी हुई थी, तो उनके वरसा ने कहा ये रात की इशा की महफिल के अंदर जब वो शेख साहब उमरे पे जा रहे थे, हमारे सदर हैं उनकी तरफ से महफिल का इनेकाद था। कहा मुफ्ती साहब ये उस महफिल के अंदर आखिर तक बैठा रहा, कमोपेश 12 बजे तक रात की वो महफिल रही। तो मेरे आका के गुलामों सुबह को नमाज जुमा के बाद हमने उसका जनाजा पढ़ा है, जिंदगी का कोई पता नहीं है, रूठे रब को राजी कर ले। तो एक बाबा जी बाजार में खड़े थे तो रोता हुआ देखा गया, किसी ने पूछ लिया बाबा जी क्यों रो रहे हो? कहा इसलिए रो रहा हूं आज वो मानने के लिए तैयार है लेकिन ये मनाने के लिए तैयार नहीं है। वो बंदा चला गया, फिर एक दिन गुजरा तो उसने देखा कि वो कब्रों के करीब खड़े होकर रो रहा था। उसने कहा बाबा जी बड़े अजीब हो, कभी बाजारों में रोते हो, कभी शहर खामोशा में रोते हो, कभी कब्रिस्तान में रोते हो, यहां क्यों रो रहे हो? आज कोई नई कहानी है? कहा नहीं, इसलिए रो रहा हूं आज ये कब्रों वाले मनाना चाहते हैं लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं है, कबल इसके कि वो वक्त आ जाए रूठे रब को राजी कर ले। इंतहाई अदब के साथ जो मैंने आपका वक्त ज्यादा लिया आपसे माफी का खासगार हूं, मैं आपका नौकर आपका खादिम आपका गुलाम, मेरा सबक आप में से कितने अफराद को समझ आया? हाथों को खड़ा करके मुझे दिखा दे, सबको समझ आया? तो आज ये झोली फैलाकर मैं खैरात मांगता हूं, मैं जहां भी जाता हूं। मैंने चिश्तियां शरीफ के अंदर 12 रबीउल अव्वल के जुलूस से बयान करते हुए सेंट्रल पार्क के अंदर मैंने ऐलान किया, 32 अफराद ने खड़े होकर उसी वक्त हजारों के मजमा के अंदर ऐलान किया आज के बाद हुजूर की सुन्नत मुबारक को हद शरी के मुताबिक चेहरे पे सजाएंगे। ये पूरा मजमा उस नौजवान के लिए दुआ करेगा जो खड़ा होकर यह ऐलान करेगा, वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएगा, हुजूर की कुर्बत जन्नत के अंदर मिलेगी। जो खड़ा होकर इस महफिल की आबरू रखते हुए इस महफिल के मकसद को समझते हुए खड़ा होकर यह ऐलान करेगा कि हुजूर की आमद की खुशी के अंदर मैं यूं मिलाद मनाना चाहता हूं, लोगों ने यूं मिलाद मनाया मैं यूं मिलाद मनाना चाहता हूं, कि खड़ा होकर मैं ऐलान करता हूं अपने चेहरे पर सरकार की सुन्नत को यूं हद शरी के मुताबिक सजाऊंगा। मुझे खाली ना लौटाइएगा, मैं खैरात पैसों की नहीं मांग रहा हूं, हुजूर की सुन्नत की खैरात मांग रहा हूं। कोई एक नौजवान, वैसे तो ज्यादा होने चाहिए, कम से कम एक नौजवान तो ऐसा खड़ा होना चाहिए जो ये ऐलान करे मैं अपने चेहरे पर सरकार की सुन्नत को सजाऊंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ये बाबा जी ने ऐलान किया है। अल्लाह ताला आपका ये ऐलान करना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बाजी लूट गए आप सारी महफिल का हुस्नो जमाल लूट गए। कोई और नौजवान जो खड़ा होकर ये ऐलान कर दे, ये बड़ी खूबसूरत महफिल है और ये लम्हे बड़े गनीमत है। एक दर्द सुनाए जाते हैं, एक दर्द सुनाए जाते हैं।
हाथ में मिस्र की औरता है जिदे देख लिया जलवा यूसुफ दा हाथ कट ले मिस्र की औरता है जिदे देख लिया जलवा यूसुफ दा एक दिन दिखया आका तू कोई चीज कटाए जाते है अभी 31 अक्टूबर गुजरा है बाकी उनमें कोई शहीद रहने की मत ले आप सरकार को नहीं देखा बेटे मौत को चूम के गले लगाया है अभी गाजी मुमताज हुसैन कादरी ने एक दिन दिखया आका तू कोई चीज कटाए जाते है और इश्क जहूरी कई बारी मरने को पहला मारता है ओ इश्क जहूरी कई बारी मरने को पहला मारता है दुख सह के भी महबूबा को औलाद उठाए जाते है ओ इश्क जहूरी कई बारी السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھکے تو نہیں پے جے تھکے ہو ماشاءاللہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین حضرات محترم सबसे पहले माशाल्लाह अंजमन गुलामान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जिन्होंने आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में इतना खूबसूरत का इनेकाद किया अल्लाह रब्बुल इज्जत आप सबको इस महफिल को सजाना अपनी पाक और करीम बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और बिलखसूस इंतहाई मशहूर हूँ भाई मोहम्मद अमीन साहेब और अली हसनैन भाई और इनकी जितनी भी इंतजामिया कमेटी है अल्लाह रब्बुल इज्जत सबका इस महफिल को सजाना अपनी पाक करीम बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए जितनी देर आप सुनेंगे इंशाल्लाह उतनी देर ही मैं पढ़ूंगा क्योंकि सुबह से महफिलों में हाजिरी दे रहा हूँ माशाल्लाह मिर्जा साहब को पता ही है ये पांचवी महफिल में अपनी हाजिरी में पेश कर रहा हूँ पांच तन के नाम से तो हमें भी थकावट हो जाती है जितनी देर आप समाप्त करेंगे इंशाल्लाह मैं सुनाऊंगा तो आइए कोई भी जुबान खामोश ना रहे बुलंद आवाज से आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि सल्लम अलैका हबीबल्लाह रसूलल्लाह सल्लम अलैका नबी कि क्या खूब सजाए यारो क्या खूब सजाए सुभान अल्लाह कि क्या खूब सजाया क्या खूब सजाया रब सोने आका छुप छुप बनाया रब सोने कुछ कुछ बनाया रब सोने
سبحان اللہ رب شان والا رب شان والا رب شان والا محفل دے اندر انشاءاللہ روحانیت آ جائے گی میں اپنی حاضری دا آغاز اسماء الحسنہ تو کر رہا ہوں کہ وہ سبحان اللہ جڑے میرے بھائی چادر لے کے بیٹھے نے یار انی ٹھنڈ تے نہیں گی جڑے بزرگ بیٹھے نے انہاں نوں تے سردی لگدی جڑے نوجوان بیٹھے نے او دایاں بازو چادراں تو دایاں بازو بلند کر کے کہو سبحان اللہ جدوں اللہ دا نام مکمل کراں گے تے کی کہنا ہے Allah
तू इस महफिल को कबूल और मंजूर फरमा।